Why we all are gathered here. We all are gathered here for the trailer release and the audio release of this Bhojpuri movie, Halfa Macha Ke Gaye. Well, before we begin with the day, before we begin with this evening, once again, I request you all to be kindly seated. Main sabhi se request karungi, aap please thodi der ke liye sabhi apna sthan grahan kar. Alright, thank you so much everyone. Please be seated. Well, Shyam kaha magaz kare. Well, the director duo, known for directing stylish suspense action and romantic thrillers in Bollywood, the duo directed landmark Bollywood movies like Khiladi Bazigar, Socho, Ajnabi Badshah, Etraz, Hamraz, 36 Chinatown. मैंने शुरुआत में भी कहा कुछ नाम ऐसे नाम है जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है. अक्सर आप उन्हें टीवी पर देखते आए हैं, सुनते आए हैं, बहुत सारे फैंस हैं उनके, बहुत सारे फॉलोअर्स हैं उनके. सुपर मॉडल मिस टूरिज्म वर्ल्ड, शी हैज डन लॉट ऑफ टीवी रियलिटी शोज, बिग बॉस, नच पलिए, सर्वाइवर एंड द फिल्म्स लाइक कॉर्पोरेट, ढोल, 36 चाइनाटाउन. वेल, इफ आई से 36 चाइनाटाउन, हियर वी हैव द डायरेक्टर. Thank you so much, ma'am. We are delighted to have you amongst us. All right, ladies and gentlemen, as I already stated it, that we all are gathered here for the Bhojpuri movie. This movie has something really special. Ye movie ek aisi movie hai. Aksar hum bahut sari Bhojpuri movies dekhte hain, but you are gonna find it unique in every way. Har tarah se aap isme ek alag angle, ek alag twist dekhenge. Actress is not here, the lead actress, the one who's playing the lead role in the movie is not here, so we would be calling her, if she comes later we would be introducing her then. Let me call upon none other than my personal favorite, absolutely gorgeous Payal ma'am on stage, please, with a round of applause, please. कुछ और नाम जिन्होंने अपनी बेहतरीन कलाकारी अदाकारी आपको इस मूवी में दिखाई और देखने को हमें मिलेगी. सो वी हैव टू वॉच फॉर द, वी हैव टू एक्चुअली वेट फॉर द रिलीज. मैं उन सभी नाम, वो सभी नाम आप सभी से रूबरू कराते हुए, समर्थ चतुर्वेदी, अनूप अरोड़ा जी, मिस्टर मनोज टाइगर, मिस श्रद्धा यादव, मिस्टर संतोष पहलवान, जोरदार तालियां हो जाए फॉर ऑल अदर एक्टर्स. उन सभी को देखने वाले हैं अपकमिंग मूवी में, और बहुत से नाम ऑलरेडी मैं आप सभी से रूबरू करा चुकी हूँ. तो मैं एक और बार कुछ नाम आपके बीच लेते हुए, जिनका हम इंतजार अभी कर रहे हैं, आने में थोड़ा सा वक्त लगेगा. Here we have Prem Chopra sir, फिर से जोरदार तालियों के साथ. And in this movie we are going to witness performance of Mr. Ranjit sir. Ranjit sir की performance भी आपको देखने को मिलेगी. Raza Murad sir, Bruna Abdullah, Sara Khan, Ehsan Qureshi, Sunil Pal and Sambhavna Seth. Thank you so much everyone. I think I don't have to
remind you every time for a round of applause. We all are gathered here for this, and I'm going to take a few minutes. So let's appreciate all of the actors for their brilliant acting with a round of applause. Thank you so much. So let's be ready for that. By the meanwhile, I request everyone, round of applause for Rocky Sawant. Absolutely stunning and gorgeous. Thank you so much, ma'am, for joining in. Teachers and our dignitary, Abbas Mastan, sir, to come up on stage, please. I request Bollywood actor, versatile and captivating, Mr. Sunil Shetty, to join us on dais, please. I request living legend, Mr. Prem Chopra, to please come up on stage. Now I request Payal ma'am to join us on stage, please. I request you, sir, to please come up on stage. I already made announcement. Please, sir, join us on stage. Zordar taaliyon ko chahiye, everyone, sir. I request Rakhi ma'am to come up on stage, please. Rakhi ma'am. Well, with round of applauses, once again, I won't be sparing you for next few minutes. I request you, everyone. Let's cheer them up, everyone. By the meanwhile, I would like to call upon the producer of this movie, Mr. Ramesh Nair, on stage. I request the director, sir, Mr. Premanshu Singh, to come up on stage, please. And without the next name, we cannot even release the audio. I request from Yashin Music, Mr. Sinha, to come up on stage, please. So now we are ready for the audio release. And by the meanwhile, I request ma'am to come up on stage along with Nidhi, please. Please, ma'am. Sit down, brother. Sit down, brother. 10 minutes के लिए बैठ जाए, 10 मिनट के लिए. And now I request everyone with round of applause. Here we have another at all. Raza Murad ji ke liye zordar taaliyan ho jaye. Aur main sir se request karungi to please come up on stage. And our music director of the film, Mr. Ghumru, I request you to please join us on stage. I request Mr. Ghumru to come up on stage, please. And the choreographer of the movie, I request you to please be on dais. We have been watching all those exciting dance moves. I request you to be on stage, please. Zordar taaliyon ke saath abhinandan karte hue. I believe now we are all set to release the audio. And for that, I request with the countdown, we are going to ये मोबाइल रिलीज द ऑडियो ये बैठ जाए बैठ जाए ना निकल जाए चलते निकल जाए बाहर निकल जाए निकल जाए निकल जाए आल्सो चीफ गेस्ट 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 एवरीवन पुट योर हैंड्स टुगेदर So now we release the audio of this film officially. Many, many congratulations to the entire team and the star cast. I request once again with round of applauses, everyone. Zordar taaliyan ho jaye.
Now I request, after a few of the pictures, सर मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहूंगी कुछ लफ्जों के साथ आगे बढ़ते हुए. हमने अभी ट्रेलर यहाँ पर दिखाया, ऑडियो रिलीज हो चुका है, तो आप राघव के लिए जो कि इस मूवी में अहम भूमिका निभा रहे हैं, लीड एक्टर के किरदार में हमें नजर आ रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो गौरव को, राघव पिक्चर के लिए हमारे जो पप्पू अन्ना साहब हमारे बहुत पुराने फ्रेंड हैं एंड शेट्टी साहब हमारे बहुत अच्छे लग रहे हैं. पायल हमारे पिक्चर के लिए टीवी चैनल आप आए तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात है. रजा साहब हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं और सबको बहुत बहुत मुबारक हो इस पिक्चर के लिए. ट्रेलर हमको बहुत अच्छा लगा और कुछ मैसेज भी है और एक्शन गाने बहुत अच्छे रोमांस की फर्स्ट फिल्म है तो उनको बहुत बहुत मुबारकबाद पूरी फैमिली को, उनके लिए उनकी मम्मी उनकी बहन रमेश जी और पूरी एंटायर टीम को बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारे तरफ से. बहुत विशेष फिल्म खूब चले और बहुत नाम रोशन हो राघव का. हमारे बेस्ट विशेष बहुत बेस्ट हम लोग बहुत लोग गैस वैस कुछ भी नहीं, हम लोग तो सिर्फ टेक्नीशियन हैं, लेकिन जो हमारे साथ जो पूरी टीम यहाँ पर खड़ी है सबको बहुत बहुत हमारे तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन. मैं रिक्वेस्ट करूंगी सुनील शेट्टी सर कुछ कहें. आई एम श्योर सर क्योंकि आप खुद ही अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम है, यू आर अ ग्लोबल आइकन. वी हैव सीन यू प्लेइंग डिफरेंट कैरेक्टर्स इन लॉट ऑफ मूवीज, लेट इट बी रोमांटिक, लेट इट बी एक्शन. सो व्हाट वुड यू लाइक टू से फॉर दिस मूवी? Well, it's always exciting for a youngster, you know. Or, I've seen Raghav काफी सालों से जानता हूँ और ड्रीम थी उसकी. So I wish the entire family the very best. I think शायद जितना Raghav excited उससे ज़्यादा माँ और बहन excited होगी. And the father who has always shown so much love and immense love for his son. I wish them the very best. और मैं मानता हूँ कि ये फिल्म चलेगी क्योंकि जब अब्बास भाई और मस्तान भाई किसी फिल्म को रिलीज करते हैं, ऑडियो रिलीज करते हैं, हमेशा लकी क्या है. शुरुआत सही है. Stalwart actors, Raghav Rai, all of you here. So I think the entire team, the very best, Babuji, director, all of you, the very best. And like always, make sure that you score big and give it your best. Thank you. Now I request Payal ma'am, now we have been watching you, I have seen this trailer more than thrice and every time this item number, I'm sure it's going to be a party anthem. So what would you like to say? Like you have a very special appearance in the movie. Well, congratulations to everybody, especially Raghav, Ramesh ji, aapko, आपकी सिस्टर, जो आपकी सिस्टर को का नाम भूल गई मैं. एंड इट्स बीन अ प्लेजर टू वर्क विद देम बिकॉज रमेश जी इज अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ संग्राम. एंड जब उन्होंने बोला कि देयर इज अ सॉन्ग वो भी हिंदी में है एक भोजपुरी फिल्म में, सो आई वाज लाइक रियली एक्साइटेड बिकॉज एज एन एक्ट्रेस वी ऑल लव टू सिंग एंड वी लव टू डांस. सो आई रियली होप ये गाना आप सबको अच्छा लगे. एंड जैसे सुनील सर ने बोला, अब्बास मस्तान जी आए हैं, उन्होंने ऑडियो रिलीज किया है, सो आई थिंक दैट इट कांट गेट मोर ऑस्पिशियस देन दिस. एंड आई रियली होप दिस फिल्म वर्क्स इन द भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री बिकॉज रीजनल सिनेमा इज सपोज टू बी एप्रिशिएटेड आई थिंक ऑल ओवर इंडिया. इंडिया इज नॉट जस्ट हिंदी फिल्म्स, it's an accumulation of regional films, whether it be Bhojpuri, South, Telugu, Punjabi, Gujarati, and I think that's great to be a part of a regional film. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. It was remarkable, was I must say. Sir, आप तो acting के बादशाह हैं, तो मैं चाहूँगी please आपने trailer देखा, आप क्या कहेंगे movie के बारे में?
मैं ये कहूंगा कि राघव जो है एक एक्टर नहीं है, डायनामाइट है। राघव जो है एक एक्टर नहीं है, फोर्स है। फोर्स जिस तरीके से आप आंधी को रोक नहीं सकते, तूफान को रोक नहीं सकते, इसी तरीके से आप डायनामाइट, आप फोर्स को नहीं रोक सकते। और मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि ये फिल्म जो है, मैं से कहूंगा हल्ला मचा के गई, हल्ला मचा के गई, हल्ला मचने वाला है, यकीनन मचने वाला है। और सिर्फ हल्ला ही नहीं मचेगा बल्कि इतिहास लिखा जाएगा, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में इतिहास लिखा जाएगा। मैं मुबारकबाद देता हूं मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त, मेरे छोटे भाई रमेश नैयर साहब को। बात कम करते हैं, काम में विश्वास रखते हैं, तो इनके लिए एक शेर कहूंगा, इनकी नजर करूंगा। बात कम करते हैं कि परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं, और वही लोग खामोश रहते हैं अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। उन्हें बोलने की क्या जरूरत है, उनका हुनर बोलेगा, उनकी फिल्म बोलेगी। अच्छे नियत के इंसान हैं, नियत में हरकत है और हरकत में बरकत है। आई विश माय हार्टफेल्ट कॉन्ग्रेचुलेशंस, माय गुड विशेस टू दिस यंग डायनामिक एक्टर, and I'm sure that he's going to take the whole film industry by storm. Mark my words. Thank you so much, sir. And we welcome Sunil sir on stage. Sir, आने में थोड़ा सा लेट हो गए, सर को ट्रेलर हम दोबारा से दिखाएंगे। By the meanwhile, I request Rocky ma'am to say a few words, please. Ma'am, I must say looking gorgeous. Thank you so much, मुझे यहाँ invite करने के लिए। लेकिन मैं राघव को बहुत-बहुत मुबारक कहना चाहती हूँ, रमेश जी को और पूरी फैमिली को। राघव को मैं काफ़ी टाइम से जानती हूँ, जिम में इतनी मेहनत करते हैं, डांस करते हैं, एक्रोबाइट्स करते हैं, मतलब फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले रजा जी उन्होंने बहुत मेहनत करी है, बहुत पूरी प्रैक्टिस करके आए हैं और बहुत अच्छे डांसर हैं। और मुझे पूरा यकीन है कि उनकी फिल्म बहुत अच्छी जाएगी और सारे सॉन्ग्स भी बहुत अच्छे जाएंगे। एंड पायल शी इज़ माई फ्रेंड, और बहुत अच्छा आइटम सॉन्ग किया है, मुझे लगता है पायल तुमसे अच्छा वो डांसर नहीं है, और तुम बहुत अच्छी लग रही हो, बहुत खूबसूरत लग रही हो। आई थिंक डांसिंग में कोई राखी को बीट नहीं कर सकता। ये सुनील सर आप आए, बहुत अच्छा लगा, और सर आप लोग का आशीर्वाद सब पर रहे सर, बिकॉज आप बहुत नंबर वन डायरेक्टर है फिल्म इंडस्ट्री में। रजा जी सब लोग को बहुत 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 शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, और मैं दिल से दुआ करती हूँ कि आपकी फिल्म एकदम सुपर हिट हो जाए। थैंक यू। आई रिक्वेस्ट मिस्टर लखानी टू प्लीज जॉइन अस ऑन स्टेज। थैंक यू सो मच मैम फॉर सच काइंड वर्ड्स। नाउ आई रिक्वेस्ट सुनील सर टू से फ्यू वर्ड्स प्लीज। सुनील सर, सर थोड़ा कंफ्यूज हो गए, सहने का आप थोड़ा सा लेट हो गए ना। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू मच। ये फिल्म सभी लोगों ने बोला जैसे सेम टू यू, जितनी फिल्म की लागत है 100 गुना ज्यादा कमाए, या सब ज्यादा दे, आप बहुत कमाओ माल, कमाते कमाते गुजर जाए साल, यही तय दिल से दुआ दे रहा है सुनील पा। फिल्म आप बनाते रहिए, स्कूल में तो गेस्ट अपीयरेंस है, एज ए गेस्ट बुलाया था रमेश जी ने, दुआ करता हूं अगली फिल्म में पेइंग गेस्ट बुलाए। राखी जी के बारे में क्या कहूं, राखी तुम्हारे अंदर तुम्हारे इतनी खूबसूरती है, इतनी सुंदर दिखती हो राखी, तुम्हारे सामने पानी कम है बाकी। बहुत अच्छा बोलती है राखी सावंत, एक बार राखी सावंत ने अपना सरोवर रचा लिया था, और हमारे कवि मित्र एहसान कुरैशी साहब ऑन द वे जाने वाले, वो चले गए थे राखी से, राखी का सरोवर तो पता है ना आपको, उसके बाद भी चैनल बंद हो गया था। इमेजिन कीजिए कौन सा चैनल था वो, तो राखी एहसान कुरैशी चले गए थे शादी की बात करने के लिए, किस तरह से देखिए
राखी बनोगे क्या मेरे पति जो की काकी, तू शराब मैं साकी, बस दुआ चाहिए तेरी माँ की। नाम मुझे एहसान करना मेरे लिए एहसान। इनके साथ में जावेद अख्तर साहब भी चले गए। जावेद साहब जो हमारे बहुत ही फेवरेट, वो दुनिया में जावेद साहब के बारे में एक बात बता दो जो मैंने ऑब्जर्व की है। थोड़ा दो मिनट आप लोग आप सुनेंगे ना, तारीफ मिल जाती है। जावेद साहब के बारे में जो मैंने छोटी सी चीज ऑब्जर्व की है, वो दुनिया में ज्ञान देने आए, लेने नहीं। तो वो जावेद साहब राखी से शादी की बात करें, राखी आपसे बात करें जावेद साहब। भाई देखिए जहाँ मेरी मालूम है, ये नहीं कह रहा कि यकीन मानिए, सही चीज हो तो जावेद मियां दाद देगा, सही चीज हो तो जावेद मियां दाद देंगे, और गलत चीज हो तो जावेद मियां डांट देंगे। यकीन मानिए तो राजी तुम दुल्हन बन के दबाना, जो घर में ना हो शबाना। हमारे रजामरा साहब आवाज के बिंदास बादशाह, जब भाभी को पहली बार रजा साहब से प्यार हुआ था, भाभी को पहली बार जब रजा साहब से प्यार हुआ तो भाभी गई अपने पापा के पास, बोले पापा पापा मैं एक लड़के से प्यार करती हूँ। तो भाभी के पापा ने कहा कौन है वो नाम मुराद? बोले पापा गलत कर रहे हैं आप, वो नाम मुराद नहीं रजा मुराद है। तो शुभकामना है, और ये मेरी खूबसूरत को एंकर आ गई, उन्होंने कहा था कि मुझे एंकर रख लीजिए, मैं उनको एंकर चाहिए भयंकर भी। तो बहुत सारी शुभकामनाएं, और तहे से इसके लिए भी शेयर करना चाहूंगा कि बेवफा तेरे प्यार में इस, आप वावा कीजिए, बेवफा तेरे प्यार में इस कगार पे आ गया, बेवफा तेरे प्यार में इस कगार पे आ गया, जिस दुकान का मालिक था उसी में पगार पे आ गया। इतने सारे बड़े लोग इस मंच पर मौजूद है, साथ में मैं मौजूद हूँ इनके साथ, ये मेरी खुशनसीबी है। और सब ने फिल्म के बारे में जो शुभकामनाएं दी है उनके लिए तहे दिल से शुक्रिया। और राघव के बारे में सब लोगों ने तारीफ की, और बाकी वो तारीफ के हकदार है, वो काबिले तारीफ है। फिल्म रिलीज होगी उसके बाद मुझे लगता है कि राघव को रुकना नहीं पड़ेगा, फिल्म इंडस्ट्री में वो एक अपना अच्छा मुकाम बना के रहेगा। थैंक यू। बनाया लेकिन उन्होंने जो खाना देखा है मुझे काफी अच्छा लगा, और हम भगवान से दुआ करेंगे कि फिल्म बहुत चले, सुपर हिट हो। धन्यवाद। Now I request all of you, please एक ग्रुप फोटोग्राफ के लिए विद ऑल दोस वाइडेस्ट स्माइल्स ऑन द फेसेस, आप प्लीज जॉइन कीजिएगा सब एवरीवन। सिनेमा इम्पोर्टेंट होता जा रहा है, आई थिंक बहुत ही इम्पोर्टेंट होता जा रहा है, शायद उतना ही इम्पोर्टेंट जितनी हिंदी फिल्म है। तेलुगु, तमिल, भोजपुरी, पंजाबी, गुजराती, मराठी फिल्में बहुत ही अच्छी फिल्में बन रही है, और क्वालिटी की फिल्में बन रही है। आप देखोगे तो शायद बहुत सारी हिंदी फिल्में अब अगर प्रेरणा लेती है और अगर यू नो सब्जेक्ट्स लेते हैं तो रीजनल सिनेमा से ही। तो आई थिंक क्योंकि रीजनल सिनेमा इतना ग्रो कर रहा है, इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी पे अटेंशन टू ऑल दिस दिस सिनेमा। Yes, but you know the thing is, I'm at a stage where it's been 3.5 years and there's very little interest to do films. I am listening to scripts now, but let's see, I don't know how what's going on in my mind at all. I don't differentiate the bit. I don't see any difference between regional and Hindi. It's as prestigious, as good to do, but also depends on the kind of time you have and what you are doing. So I think you've taken
taken a break because of your son actually trying to No, not at all. I think Ahaan will be launched. He's being launched by the best that there is in the business, Sajid Bhai. So he's very, very secure. I think, I came into a stage where dad wasn't feeling too good also. So I think the best 3.5-4 years that I spent of my life was with him, giving him all the attention that he deserved. Let's see, there's a lot other that is happening in my life, but hopefully soon I should get back and get back to work. No, right now, I am making content, but I'm making different kind of content. It's not cinema. There is a lot of other stuff that we're doing. Happy doing that. The day I do get back into cinema, it will be definitely begin with Hindi. I'm not averse to any kind of regional language. I've always respected regional language a hell of a lot. If Sunil Shetty became Sunil Shetty, it was probably the films that he did from the south. Malayalam, Telugu, Tamil, whether it was Hera Feri, whether it was Anth, whether it was Bhai, whether it was Krishna. There were a lot of Gopi Kishan, there were a lot of south remakes. So I respect regional cinema a hell of a lot. Because somewhere down the line, I understand, they understand mass and they understand emotions just beautifully. So full respect, and I'm here today because Ramesh ji and Raghav both are very, very close to me. Ramesh ji is a very close friend of mine, a very wonderful human being. And for me, what has always mattered is how good the individual is and my relations with people. And I've made sure that I've always kept that. So I'm here to wish the son, Raghav, the very best, and Ramesh ji as a producer first. एजुकेशन पे ध्यान दे रहा है और फिर इस तरह का न्यूज़ मिलना आसिफा के बारे में कितना दर्दनाक, कितना दिल दहलाने वाला है आपके लिए? मैं तो वो तो जान से मार देता हूँ उनको. मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, दिल से बोल रहा हूँ कि घटिया जो काम किया हुआ. आई थिंक सारा देश खड़ा हो गया, जो बहुत ही बड़ी बात है. बहुत सारे लोग बोल रहे, तो बोलने में कभी कभी बोलता हुआ ऐसे लगता है कि हम भी पब्लिसिटी के लिए कुछ कर रहे हैं, लेकिन खून खौलता है जब ऐसी बातें सुनते हैं. मैं और आतिया अगर काम करते आ रहे हैं बच्चों के लिए, तो आज से नहीं करते आ रहे, पिछले 27 साल से मैं जुड़ा हूँ सेव द चिल्ड्रन इंडिया से, जो बच्चों के लिए काम करते हैं, और सिर्फ बच्चों के लिए काम करते हैं, बच्चों की पढ़ाई के लिए करते हैं. उन बच्चियों को जो फंसी हुई है गलत जगहों में, उन्हें वहाँ से निकाल कर उन्हें एक अच्छी ज़िंदगी देने के लिए काम करते हैं. तो जैसे कि मैंने कहा कि खून खौलता है. एंड नहीं, आई मीन शर्मनाक बात है. आई थिंक एज इंडियंस हमको शर्म आनी चाहिए कि हम ऐसे ऐसी चीज़ों को बार बार नज़रअंदाज करते और पास होने देते हैं. लेकिन आई थिंक इस बार देश एक हुआ है और उन्हें सज़ा मिल रही है. और सज़ा छोटी मोटी नहीं होनी चाहिए, सज़ा ऐसी सज़ा होनी चाहिए कि दोबारा किसी को ऐसे सोचने से पहले भी डर लगना चाहिए. हमने देखा कि जो बड़े केस आते हैं बिजनेसमैन एक्टर के बड़े बड़े, तो सुनवाई और न्यायालय बहुत जल्दी ही एक्शन लेता है. फिर इस तरह का केस कोई आता है तो आई थिंक अच्छी बात कही आपने. तो आई थिंक सिस्टम बदलना बहुत ज़रूरी है और हम सबको एक साथ होके खड़ा रहना बहुत ज़रूरी है. लंबा चौड़ा, मेरे से लंबा चौड़ा है, तो आई एम श्योर कि मारधाड़ भी अच्छा ही करेगा. आई विश हिम द वेरी बेस्ट. जैसे कि मैंने कहा, अगर मैं आज यहाँ हूँ तो बतौर एक्टर के नहीं हूँ, सुनील शेट्टी बनकर नहीं आया हूँ, बल्कि रमेश जी का एक दोस्त, राघव का एक वेल विशर बनकर यहाँ आया हूँ. एंड आई विश हिम द वेरी बेस्ट. मैं जानता हूँ कि एक आउटसाइडर, अगर एक रैंक आउटसाइडर जब इंडस्ट्री में आता है तो कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है. मैं भी उनमें से था जो एक एक, एक, एक मौका मिला और मैंने छलांग लगा दी. आई विश हिम द बेस्ट एंड आई विश द एंटायर टीम द वेरी बेस्ट. और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, रीजनल सिनेमा को कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए. सर, मेरे लिए सर आए, उनके लिए मतलब कुछ शब्द नहीं, बस वो आए, उन्होंने इतना आशीर्वाद दे दिया मेरे, बहुत बहुत बड़ी बात है सर. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू सर. आई विश हिम द वेरी बेस्ट. थैंक यू सर. थैंक यू सो मच. सुपरस्टार.
हल्फा मचा के गई। बहुत बहुत अच्छा लगा हल्फा मचा के गई, जो ट्रेलर देखा बहुत ही अच्छा लग रहा है, बिल्कुल लेटेस्ट लगा। और राघव ने तो बहुत ही अच्छा काम किया है, बहुत अच्छा डांस किया है, एक्टिंग करी है। और रमेश जी जो है राघव के पिता है, उन्होंने बहुत मेहनत करी है राघव के पीछे, और मैं राघव को काफ़ी टाइम से जानती हूँ, बहुत ही मेहनती लड़का है। एंड आई एम श्योर कि ये फिल्म हल्फा मचा के गई बहुत चलेगी। और इसका जो म्यूज़िक है वो याशी म्यूज़िक में आप देखिए और सुनिए। राखी जी ने बोल दिया हल्फा मचेगा, बिल्कुल बिल्कुल मचेगा, आप तो पैदा हुए हो हल्फा मचाने के लिए। मैं सपोर्टर हूँ जी, इज माय सपोर्टर, यस ऑलवेज, ऑल द मेक हल्फा, हाँ जो को मेक हल्फा, यस थैंक यू सो मच। सबसे पहली बात तो ये सब लोग मेरे वेल विशर्स तो बन के आई हैं, लेकिन ये इन सबसे सीखने को बहुत कुछ मिला, और आज मैं यहाँ खड़ा हूँ इनके साथ स्टेज शेयर कर रहा हूँ। मैं सिर्फ इतना बोलना चाहूँगा थैंक यू टू एवरी वन, सुनील सर, रजा सर, राखी मैम, सबको थैंक यू बोलना चाहूँगा कि वो लोग आए। अब्बास मस्तान सर जो इतने बड़े डायरेक्टर, उन्होंने मेरी फिल्म का ट्रेलर लॉन्च करा, तो आई होप कि पिक्चर बहुत अच्छी चले। स्टार्टिंग में मेरे को भोजपुरी सीखनी पड़ी, मैंने 2 महीने वर्कशॉप करी, और जो मेरा करेक्टर है बहुत आज के टाइम पे याश लड़के का करेक्टर है, और वो लड़की जब शिप्रा आती है वो कैसे मेरे को बदलती है वो आपको पिक्चर में देखने को मिलेगा। और इसमें आपको सपोर्टिंग के लिए कई सितारे नजर आ रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? मैं जैसे बोला कि मैं बहुत खुश भी हूँ, और इनका बहुत थैंकफुल भी हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट करा। आज तक आई डोंट थिंक सो कि एक नए लड़के को किसी ने इतना सपोर्ट करा होगा, और उन्होंने करा, उनका बस दुआ है उनकी कि मैं आज यहाँ पे उनके साथ खड़ा हूँ। कुछ यादें ताज़ा करना चाहेंगे शूटिंग के टाइम की? यादें ताज़ा, यादें तो बहुत हैं, हम हल्फा मचा के गल के टाइम पर बहुत है। मेरे को रजा सर से सीखने को बहुत कुछ मिला, रजा सर ने अपने बारे में इतना अपनी हिस्ट्री बताई सब, और आज उनकी वजह से मैं ये है कि अपना डे टू डे इम्प्रूव कर पा रहा हूँ। ऑडियंस को भी देखना कहेंगे भाई ये पिक्चर रूटीन फिल्मों से अलग है, हल्फा मचा के गल जरूर देखिए, 11 मई को रिलीज हो रही है, तो जस्ट प्लीज सपोर्ट करें हमें, थैंक यू। ये हल्ला मचा के गई, ये फिल्म जो है हल्ला मचाएगी, हम भी इसका एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है, मैं, प्रेम चोपड़ा, रंजीत, हम आपको नाचते हुए दिखाई देंगे। और ये लड़का जो है ये कमाल का एक्टर है, आपको लगेगा ही नहीं कि इसकी ये पहली फिल्म है, जिस तरीके से, जिस आत्मविश्वास के साथ इसने काम किया है, कमाल का काम किया है। और रमेश नय्यर साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, कई बार फिल्में मेहनत के साथ साथ जो आपकी नियत होती है नियत पे भी चलती हैं, ऊपर वाला भी आपकी नियत को परखता है, तो बड़ी अच्छी नियत के साथ ये फिल्म बनाई गई है, और मेरी सारी शुभकामनाएं इस फिल्म के साथ। सर बात करें, राघव पहली बार एंट्री कर रहे हैं इस सिनेमा के माध्यम से, एक नया जोश है, क्या कहना चाहेंगे राघव? देखिए वो अमिताभ बच्चन हों, वो दिलीप कुमार हों, वो सारे दिग्गज एक्टर हों, सबकी शुरुआत तो पहली फिल्म से होती है, पहली फिल्म तो करनी पड़ती है, पहला शॉट देना पड़ता है। ये राघव की पहली फिल्म है, राघव ने पहली फिल्म की है, हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या, देख लीजिएगा उसका काम, आपको खुद अंदाजा हो जाएगा। और जो गाड़ी कमाई से टिकट लेगा उसे भी राघव का काम बहुत अच्छा लगेगा, ये मेरी गारंटी है। और यस क्या कहना चाहेंगे हल्फा मचा के गई? हल्फा मचा के गई, हल्ला मचा के गई। सर क्या कहना चाहेंगे, जिस तरह से देश में जो माहौल है, 8 साल की बच्ची के साथ जो है बलात्कार होता है, हत्या कर दी जाती है उसकी, और इस तरह की घटनाएं रुक नहीं रहे हैं, आज भी हरियाणा में जो है एक मामला सामने आया, क्या कहना चाहेंगे? देखिए मैं ये कहूँगा कि ऐसा कानून पूरे मुल्क में बनना चाहिए, ना सिर्फ एक स्टेट में बल्कि पूरे मुल्क में, पार्लियामेंट से यह कानून पास होना चाहिए कि बलात्कारी, वो किसी बच्ची के साथ हो, किसी महिला, किसी लड़की के साथ हो,
उसकी सजा सिर्फ और सिर्फ फांसी होनी चाहिए, फांसी से कम उसकी सजा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जिसका आप कत्ल करते हैं वो तो मर जाता है, वो चैप्टर तो ख़त्म हो जाता है, लेकिन जिसका बलात्कार होता है वो जीते जी मर जाती है, एक कलंक लग जाता है उसके माथे पर, उसके घर वालों पर, किस तकलीफ के साथ वो अपनी ज़िंदगी जीते हैं ये वही जानते हैं, जो तन लागे सो तन जाने, उन्हीं को पता है कि किस तकलीफ से, किस मानसिक यातना से वो गुजरते हैं। तो फांसी से कम सजा बलात्कार की नहीं होनी चाहिए। सुनील जी, बात करें हल्फा मचा के गई, एक शानदार ट्रेलर देखने को मिला, क्या कहना चाहेंगे? बड़ा प्राउड फील हो रहा है इस बात पे कि हल्फा मचा गई इस फिल्म का, इस मल्टी स्टारर फिल्म का छोटा सा हिस्सा मैं हूँ, और इस फिल्म को बनाने वाले रमेश नैयर जी और उनके बेटे राघव नैयर, उनके पूरे परिवार को मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं। भगवान करे, ईश्वर करे ये फिल्म सुपर हिट हो जाए, और हमारे रमेश साहब बहुत ज़्यादा फिल्में बनाएं, ताकि हम लोग अच्छे से अच्छे कैरेक्टर में, अच्छे अच्छी फिल्मों में, हिंदी, भोजपुरी और सभी भाषाओं में आपके सामने आते रहें। सर, एक नए जोश के साथ एक नए चेहरे ने पदार्पण किया है, वो भी भोजपुरी सिनेमा में, और जिस तरह से काबिले तारीफ हुई है उनकी ट्रेल देख के, आप क्या कहना चाहते हैं? भोजपुरी जनता हमेशा वैरायटी एंटरटेनमेंट पसंद करती है। हमारे पुराने जो लेजेंडरी एक्ट्रेस है, निरहुआ जी हो गए, रवि किशन जी हो गए, मनोज तिवारी हो गए, खेसारी लाल जी हो गए, अब नए में पवन सिंह हो गए, लेकिन नए में भी उनके पास में कोई कलाकार नहीं था, तो मेरे ख्याल से राघव जो है वो भी अब उन्हीं श्रेणी में खड़ा हो जाएगा जो इन महान कलाकारों ने अपनी जगह बनाई, क्योंकि राघव बहुत मेहनती लड़का है, बहुत अच्छा परफॉर्मर है। आप क्या कहना चाहेंगे भोजपुरी सिनेमा को लेकर हल्फा मचा के, इनके आपके नज़रिए से अगर देखा जाए तो आपके अंदाज में? दर्शकों, आपकी अब हो गई है भोजपुरी, दर्शकों आपकी अब हो गई है भोजपुरी, क्योंकि राघव आ रहा है डेब्यू करने इन भोजपुरी। हल्फा मचाई गई ये पिक्चर बहुत सुपर हिट होगी, और आपका प्यार पाने वो नज़दीक आएगा, अब नहीं होगी उससे आपकी दूरी। लव यू ऑल। तो आपसे निवेदन करता है रतन नूरा और उनकी पत्नी रतन नूरी, ये फिल्म देखना जरूर पूरी। थैंक यू सो मच। और देश में जिस तरह का जो माहौल बना है, 8 साल की बच्ची के साथ बलात्कार किया जाता है और उसके बाद उसकी हत्या कर दी जाती है, ये सिलसिला रुकता नहीं है। आज भी हरियाणा में मामला देखने को मिला, क्या कहना चाहिए? शर्मिंदा हूँ, सीरियसली शर्मिंदा। मुझे लगता है कि जो ऐसा कृत्य करते हैं, कानून उनके लिए होना नहीं चाहिए, कानून इंसानों के लिए होता है, ये शैतानों के भी ऊपर है, इनको कानून के तराजू में नहीं तोला जाना चाहिए, इनको वही सजा देना चाहिए जो इंस्टेंट सजा, अगर पता चल गया है कि इन्होंने क्राइम किया है तो तुरंत इनको फांसी भी लटका देना चाहिए, जनता के हवाले कर देना चाहिए, जनता जैसे इनको सजा दे सकती है, ताकि इनकी रूह काँप जाए, उनको देखने के बाद अगर कोई शैतानी करने की सोच रहा है उसे सबक मिल जाए। मैं नहीं समझता कि इस टाइप के हैवानों को कानून के दायरे में कोई सजा है, वो सिर्फ इंसानों के लिए होती है, जो इंसान से कोई गलती हो जाए तो कानून उनका इंसाफ कर सकता है, इनका नहीं, इन हैवानों का। रेडी पाल जी, बात करें हल्फा मचा के गई, ट्रेलर लॉन्च हुआ, बड़ा खूबसूरत फिल्म लगा, और खासकर इस फिल्म के हीरो के बड़ी तारीफ हुई, और आपके साथ जो गाना है उसके लिए तो माशाल्लाह क्या बात है, सब लोग जी क्या कहना चाहेंगे? बस मैं यही कहना चाहूँगी कि रीजनल सिनेमा आज के दौर में बहुत अच्छी फिल्में बनाते हैं, एंड भोजपुरी में ये अच्छी फिल्म आपने देखी जिसका ट्रेलर आज लॉन्च हुआ, सो आई एम रियली एक्साइटेड, क्योंकि एज एन एक्ट्रेस मेरे को डांस और सॉन्ग बहुत अच्छा लगता है, एंड जब रमेश जी जो हमारे फैमिली फ्रेंड है उन्होंने हमें ये सॉन्ग ऑफर किया जो हिंदी में था, तो मैंने बोला क्यों नहीं, क्योंकि एटलीस्ट मुझे एक नई लैंग्वेज नहीं सीखनी पड़ती, और कॉर्पोरेट फिल्म के बाद ये मेरा दूसरा आइटम सॉन्ग होगा हिंदी में, सो आई एम रियली एक्साइटेड फॉर दैट। तो क्या कहना चाहेंगे, राघव नया था और आप जो है गाना उनके साथ किया, क्या कहना चाहेंगे? राघव
is like family, like I said, and बहुत hardworking actor है and I really hope कि ये film उनके लिए चले, उनकी family के लिए चले, क्योंकि रमेश जी संग्राम जी को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं एंड सबने इतनी मेहनत करी है फिल्म के लिए. सो आई रियली होप ये फिल्म राघव और उनकी फैमिली के लिए आप लोगों को सबको पसंद आए. रमेश नैयर जी प्रोड्यूसर हैं, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? जैसे सुनील सर ने बोला, रमेश जी इज़ अ मैन ऑफ फ्यू वर्ड्स एंड जैसे प्रेम चोपड़ा साहब ने भी बोला, रमेश जी इज़ अ वेरी हार्ड वर्किंग ह्यूमन बींग एंड मैं रियली चाहती हूँ कि उन्होंने जितनी मेहनत करी है ये फिल्म के ऊपर, ये फिल्म उनके लिए, उनके सन के लिए एक अच्छा लॉन्च पैड. आप ऑडियंस क्या कहना चाहेंगे इस फिल्म को लेकर के? आई वुड जस्ट लाइक टू से कि हम सब हिंदी फिल्मों को बहुत पसंद करते हैं, मगर एक्चुअली फिल्म वो अच्छी हमें पसंद करनी चाहिए जिसकी कहानी अच्छी हो, जो सोसाइटी में एक अच्छा मैसेज देती है, चाहे वो रीजनल फिल्म ही क्यों ना हो. एंड जिस तरह से भोजपुरी सिनेमा, गुजराती सिनेमा, पंजाबी सिनेमा, साउथ इंडियन सिनेमा की एक अलग मार्केट हो गई है, आई होप हम सब ये अलग अलग रीजनल फिल्मों को पसंद करें और हिंदी फिल्मों की लेवल पे ले गया है. भोजपुरी सिनेमा के बारे में आप क्या कहना चाहिए, जैसे कि देखा और भी फिल्में आपने देखा होगा? जी, मैं यही कहना चाहती हूँ कि कोई भी सिनेमा छोटा बड़ा नहीं होता. अमिताभ जी ने भोजपुरी फिल्म की है, जया मैम ने जो भोजपुरी फिल्में की हैं, तो डिपेंड करता है कि आप कौन से स्टोरी के साथ जुड़ रहे हैं, आप कौन से लोगों के साथ जुड़ रहे हैं. एंड ये जो सेटअप है था हफला मचा देगा, ये बहुत अच्छे लोगों का प्रोजेक्ट है एंड इनके साथ जुड़ के मुझे बहुत अच्छा लगा. तो इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट आया तो क्या फुल मूवी आप भोजपुरी में करना चाहेंगे? आई रियली डोंट नो, बिकॉज एक नया लैंग्वेज सीखना पड़ेगा, मगर अगर एक अच्छी स्क्रिप्ट हो, एक अच्छा स्टोरी बोर्ड हो, तो क्यों नहीं. क्योंकि आई बिलीव दैट जिस तरह से आजकल एक्ट्रेसेस प्रियंका, एवरीबडी रीजनल सिनेमा प्रोड्यूस कर रहे हैं, करण जौहर जी का भी ब्रांड मराठी सिनेमा को सपोर्ट कर रहा है, तो आई थिंक अगर हम बॉलीवुड से आके रीजनल सिनेमा को सपोर्ट नहीं करेंगे तो कौन करेगा. मैं हरदम कहती हूँ कि इंडिया इंटरनेशनली फेमस इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ के रेप केसेस के बारे में सारी दुनिया पूछ रही है और जानना चाहती है. तो इसका रीज़न ये मैं रिलीजन के ऊपर नहीं डालती हूँ, क्योंकि हम लोग एज मीडिया, एज सेलिब्रिटीज़, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सोसाइटी के तरफ कि हम रेप को रिलीजन पॉलिटिक्स में नहीं उलझाएं, हम रेप को एक वोट बैंकिंग में नहीं उलझाएं. रेप होता है एक फीमेल के साथ एंड इट इज़ अ रेप ऑफ अ वुमन. यहाँ पे वो हिंदू है, मुस्लिम है, दलित है, ये बिल्कुल आपके मायने में नहीं आना चाहिए. और जो लोग, चाहे मीडिया हो, चाहे पॉलिटिकल पार्टीज हो, चाहे सेलिब्रिटीज़ हो, ये रेप को, असीफा और उनाव के रेप को रिलीजन और पॉलिटिक्स में डाल रहे हैं, वो हमें को उन पर बहुत शर्म आ रही है. मैं खाली कहना चाहती हूँ कि हमें हमारे इंडियन मेल की मेंटालिटी बदलनी चाहिए, माइंडसेट बदलना चाहिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो क्यों चाहते हैं कि इस तरह का सेक्सुअल असॉल्ट वे इंडियन फीमेल पे करें, ये हमें समझने की ज़रूरत है. अच्छी स्टोरी के साथ ट्रेल लॉन्च हुआ और सबने तारीफ किया, बॉलीवुड के काफ़ी सितारे नजर आए पहली बार भोजपुरी सिनेमा के ट्रेल लॉन्चिंग में, और आपने एक शानदार फिल्म बनाई जो काफ़ी तारीफ की जा रही है, ट्रेलर देख के क्या कहना चाहते हैं? मैं तो सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहूँगा रमेश जी को जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर है, और उनके बेटा राघव नैयर जो इस फिल्म में मेन प्रोटैगनिस्ट है. इन्हीं लोग के बदौलत ये जितने सारे बॉलीवुड के चेहरे आप लोग देख रहे थे, डायरेक्टर डी अब्बास मस्तान जी हुए, राजा मुराद जी हुए, प्रेम चोपड़ा जी हुए और सुनील शेट्टी जी हुए, सारे इन्हीं के लिए इनके साथ पर्सनल रिलेशन था, जिसके कारण एक भोजपुरी फिल्म को ब्लेसिंग देने आए, ये हमारे लिए भी सौभाग्य की बात है. और इतने सारे अच्छे आदमियों का ब्लेसिंग्स मिला होगा तो मुझे लगता है डेफिनेटली अपनी हल्फा मचा के गई, रियल में हल्फा मचाएगी, ये उम्मीद तो रख सकते हैं. सर, जो उम्मीद के साथ आप सिनेमा बना रहे थे और प्रोड्यूसर ने जो चाहा था एक नए लड़के को लॉन्च करना था, आज वो सफल हुआ, क्या कहना चाहेंगे उस पर? बिल्कुल, ये एक बड़ी अचीवमेंट है हमारे लिए कि एक नए लड़के को लेकर, मोस्टली भोजपुरी में होती क्या है कि प्रॉपर फिल्में बन नहीं पाती है नए लड़कों को लेकर, ये फिल्म प्रॉपर बनी भी, इसमें सेलिब्रिटीज स्टार भी आए, एक गाने में आइटम सॉन्ग में पायल रोहतगी जी आए, और
आप देख रहे हैं कि ऑडियो और ट्रेलर लॉन्च में सारे बड़े बड़े हस्तियां आए, तो ये एक तरह से ड्रीम्स कम ट्रू जैसा होता है हम भोजपुरी वाले के लिए, क्योंकि इतने नए स्टार को लेकर इतनी सारी चीज़ें एक साथ इकट्ठा कर पाना इट्स ए बिग थिंग। और मुझे लगता है कि रमेश नैयर जी ने इसमें सफलता हासिल की है, उसी तरह से भगवान करे अल्लाह करे कि हमारी फिल्म को भी सफलता मिले और राघव एक एस्टेब्लिश स्टार बने भोजपुरी के लिए। ऑडियंस क्या कहना चाहेंगे जब फिल्म रिलीज होगी? ऑडियंस यही कहना चाहूँगा कि मैं अभी से वादा नहीं करूँगा कि बहुत बेहतरीन और बहुत डिफरेंट और ये कुछ है, एक साफ़ सुथरी फिल्म बनाने की कोशिश की है और जिसमें जो भोजपुरी तड़का है, गुदगुदी है, सब कुछ है, एक नए लड़के हैं, नए लड़के को सहारी है, नए जब रहता है सबसे थोड़ी बहुत छोटी मोटी खामियां गलतियां होती है, तो इन गलतियों खामियों को माफ़ करते हुए हमारे भी, मैं भी 14 फिल्म किया हूँ, मुझे भी अंदर भी कुछ गलतियां कमियां होंगी, उसको नज़रअंदाज करते हुए फिल्म को देखें और सहारे और फिल्म को वाकई में एक बड़ी हिट बनाए, यही उम्मीद करूँगा दर्शकों से और आग्रह करूँगा कि फिल्म को जरूर देखें एक बार जब मई महीना में रिलीज होगी। तो ओके थैंक यू सर। अच्छा कि गई एक शानदार फिल्म का ट्रेलर देखने को मिला, बॉलीवुड की काफ़ी सितारे नजर आए, क्या कहना चाहते हैं? सर हमने भोजपुरी में एक साफ़ सुथरी फिल्म बनाने की कोशिश की है, ये कॉमेडी फैमिली मूवी है और इसके बेहतरीन गाने हैं और बॉलीवुड में क्या मेरा बहुत बड़ी एक अच्छी इवेंट कंपनी है और मैं पिक्चरों से काफ़ी जुड़ा हुआ हूँ, तो इन लोगों को मैंने बोला कि मैं बेटे को लॉन्च करना है तो उन्होंने मेरे को आइडिया दिया एक बढ़िया गाना शूट करो सेलिब्रिटी वाला और एक मैंने हिंदी में आइटम सॉन्ग अच्छा किया कि जिससे आपको ये भी लगे कि हिंदी के आर्टिस्ट भी भोजपुरी में काम कर सकते हैं अगर अच्छा प्रोजेक्ट बने तो। ये सर जैसे कि भोजपुरी सिनेमा से बॉलीवुड की दूरी बन गई थी लेकिन वो आपने एक सेतु का एक पुल का काम किया है जोड़ने का, ये कैसा ख्याल आया कि बॉलीवुड भी नज़र आना चाहिए? देखिए भोजपुरी वालों ने कुछ लोग तो बहुत अच्छी फिल्में बनाते हैं, कुछ लोग ने भोजपुरी को बहुत चीप कर दिया, तो मेरे मन में शुरू से मैं भोजपुरी से जुड़ा हुआ हूँ, काफ़ी लोग मेरे अच्छे दोस्त हैं, तो मैंने अपने बेटे को जो लॉन्च करना मैं ये कहा कि मैं पहले भोजपुरी से लॉन्च करूँगा बेटे को और इसमें हिंदी का टेस्ट लेके आऊँगा कि भोजपुरी को ये लगे कि आप अच्छा प्रोजेक्ट बनाते तो हिंदी का आर्टिस्ट आपके साथ है। तो आज जो फिल्म बन के तैयार है तो क्या कहना चाहेंगे? सर फिल्म तो आपके सामने है, बाकी आप बताएंगे जो बताएंगे, हमने तो एक फिल्म बनाई है, अच्छी फिल्म बनाई है, बस आप लोगों की दुआएँ चाहिए, विशेष चाहिए, बाकी तो आप बाकी पब्लिक फिल्म कब रिलीज हो रही है दर्शकों से क्या कहना? सर फिल्म सेकंड वीक ऑफ मई में रिलीज हो रही है 11 मई को। अपील क्या करना चाहेंगे? मैं ये अपील करूंगा कि आप आइए परिवार के साथ, एक साफ सुथरी बढ़िया कॉमेडी और एंटरटेनिंग म्यूजिकल भोजपुरी मूवी देखिए और बच्चे को आशीर्वाद दीजिए। सर एक अच्छा नलाड़ी दे दीजिए। एक प्रयास सफल हुआ है और बॉलीवुड भोजपुरी को बांधने का एक सेतु का काम किया हल्फा मचा के गई जिसका एक शानदार ट्रेलर देखने को मिला, क्या थैंक यू सबको मेरा नमस्कार। अभी आपने ट्रेलर देखा, पिक्चर देखोगे तो आपको पता चलेगा और हम लोग इतने लक्की है कि हमारे साथ जो पायल जी ज्वाइंट हुई, पायल जी कभी आज तक किए नहीं भोजपुरी मराठी, अभी ये करना शुरू किए, इनको रिक्वेस्ट किया, रमेश जी बोले अपने घर के सब हो गए बात करके पायल जी ने गाना किया और गाना आप देखो अलवा मचा देगा पूरा, भूखा भूखा तीन तरह का कमाल गाना, कमाल डांस किया पायल जी ने, इतना मेहनत की उन्होंने, आज तक कोई आर्टिस्ट इतना मेहनत करता नहीं, बोले हाँ ठीक है ना सेट पे कर लेगा, दो चार बार पांच बार रिहर्सल करके गाने में चार चांद लगा दिया, बस इनका बड़प्पन ने बहुत अच्छा काम किया, यही बस पिक्चर हमारी चले ऑडियंस देखे बस यही हम चाहते हैं। सर एक गाने में जो है जिसमें कि आपने कोरियोग्राफी किया उसमें भोजपुरी और बॉलीवुड के संगम देखने को मिला, कैसा इमेजिन किया आपने? ये ऐसे ही बस रमेश जी ने बोले अपने सब स्टार है उनको यूज करते, मतलब अच्छा हैप्पी न्यू ईयर में था फराह खान ने किया था, हम अपने भोजपुरी में एक नया चीज़ करें, तो हम लोग ने कोशिश की है और सक्सेस हुआ, बस ऑडियंस लाइक करे बस वो फिर सक्सेस हो जाए। सर इतने बड़े सितारों को एक गाने में एक साथ एक मंच पर लाना बड़ा रिस्क होता है, बड़ा मैनेज करना होता है। मेहनत नहीं, वो सब फैमिली रिलेशन वाले और उनको मैंने एज ए रजा मुराद को हीरो भी नचाया हूँ, रंजीत जी को नचाया हूँ, प्रेम जी को भी डांस करवाया, इतने सालों के बाद मिले तो कैसे लगता है अपनी फैमिली मिल गई, तो सबसे खुशी मेरे को मिली कि सब लोग मेरे फैमिली के मेंबर्स आ गए थे। एक नया सितारा पदार्पण किया है जिसके जो है अभी कहते ना पूत पालने में नजर आते हैं पाउंड के। भाई मैंने आपको पहले भी बोला था राघव जैसा एक नया अपकमिंग स्टार, इतना अच्छा डांसर, कमाल है, मेरी गारंटी है ये पिक्चर 100% चलेगी और राघव एक स्टार बनेगा, ये मेरा आशीर्वाद है। पायल जी खड़ी हैं, इनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? पायल जी के तो साथ मैंने ऑलरेडी कितने गाने किए, अभी ये गाना आप देखोगे तो पायल जी के तो आपको मालूम पायल जी को एज ए हीरोइन कब लेके आ रहे हैं? बहुत जल्दी, अभी बोलो
तो कल ही मैं बात करके फाइनल कर देता हूँ। वो न्यूज़ भी मिल जाएगी आपको बहुत जल्दी। हाँ जी भाई, आप बताइए आपने गाने। बस बस मैं यही कहना चाहूँगी कि पप्पू जी इज अ वेरी सीनियर कोरियोग्राफर, आप सब जानते हैं, एंड इट वाज अ प्लेजर कि मैंने उनके साथ फिर से ये गाना किया। एंड थैंक यू, अगर कुछ भूल चूक हुई है तो ही हैज ऑलवेज बीन वेरी हेल्पफुल ऑन द सेट। एंड रमेश जी, जैसे मैं कहती आ रही हूँ, इज अ वेरी नाइस ह्यूमन बीइंग, संग्राम जी के दोस्त हैं, एंड आई एम रियली हैप्पी कि हमने ये गाना किया, क्योंकि गाना हिंदी में है भोजपुरी सिनेमा में, तो समथिंग न्यू ही इज ऑल्सो ट्राइंग। एंड आई रियली होप कि ये फिल्म इनके लिए, राघव के लिए जो इनके सन है, और इनकी फैमिली के लिए चले, एंड गाना भी आप सबको पसंद आए, क्योंकि आफ्टर ऑल आप ही अगर ये फिल्म को पसंद करेंगे तो हम लोग आगे कुछ और नया करने की कोशिश कर सकते हैं। थैंक यू। और पप्पू खन्ना जी ने अमिताभ बच्चन को नचाया है तो इसको भी नचा रहे हैं, और पिक्चर के गाने हमारी कंपनी रिलीज कर रही है, और पिक्चर के गाने देख करके लग रहा है कि ये फिल्में चलेगी। और आप लोगों सभी भोजपुरी ऑडियंस से एक यही विनती करेंगे कि एक नया लड़का इंडस्ट्री में, उसका आगमन हो रहा है, और आप लोग सब मिलकर के सपोर्ट करें, और ताकि वे जितना मेहनत किया है भगवान उसको सफलता दे और आगे बढ़े, ताकि वे पिक्चर अगर चलेगी तो फिर दूसरा फिल्म करेगा, तीसरा फिल्म करेगा, और हम भगवान से यही दुआ करते हैं कि ये फिल्म जरूर चलेगी, आप लोग सभी को अच्छा लगेगा, आप लोग ये पिक्चर को जरूर देखें। आपकी कंपनी बड़ी बड़ी फिल्मों की म्यूजिक लेती है, बड़े बड़े सुपरस्टारों की म्यूजिक लेती है, आपने इस फिल्म में क्या देखा, राघव में ऐसा क्या देखा? राघव जब फर्स्ट टाइम मिला था तो काफ़ी हैंडसम है, और उसने बहुत सारे कोचिंग क्लास किया, बॉडी बनाया, और उसके फादर से डिस्कस हुआ तो उसके पिताजी को बोला एक पिक्चर बनाइए इसको लेके, तो वे पिक्चर शुरू कर दिए, और उसमें टैलेंट है, पिक्चर चलेगी 100%। रमेश जी के बारे में आप क्या? रमेश जी बहुत ही सुंदर इंसान है, उनको लगा कि हमारे बेटा में दम है, सभी लोगों ने बोला तो उन्होंने अपने बेटा को एक्सपेरिमेंट किया है, और उम्मीद करते हैं कि उनका बेटा उनको दिल नहीं तोड़ेगा, जरूर सफलता हासिल करेगा। यासी म्यूजिक अभी आगे क्या क्या कर रही है, उसकी क्या प्लानिंग है? यासी म्यूजिक बहुत सारी चीज़ कर रही है, यासी म्यूजिक की फिल्म बन के रेडी है, माँ तुझे सलाम दूसरी पिक्चर तिरंगा के सारे के साथ शुरू हो रही है, अभी हमने एक दबंग सरकार का म्यूजिक लिया, दुल्हनिया पार का म्यूजिक लिया, फिर हल्फा मचा के म्यूजिक लिया, फिर दरार 2 का म्यूजिक लिया, लाइन से फिल्में हमारे पास अभी है। ऐसे फिल्म का एक ऐप आज लॉन्च हुआ है, उसको भी आप लोग देखिए। बहुत बहुत मुबारक हो यासी फिल्म म्यूजिक के लिए, धन्यवाद पप्पू जी, साथ ही हम लोग ने काम शुरू किया है, और सबसे बड़ा गुड न्यूज है कि हमारी कंपनी का 4th अवार्ड शो मलेशिया में 21 जुलाई को होने जा रहा है, और आप लोग इसको टीवी पे 28 जुलाई को देखेंगे, और ये बहुत ये फर्स्ट इंटरनेशनल शो है, एकमात्र इंटरनेशनल शो ऐसी फिल्म करती है, उसको फर्स्ट मॉरिशस में हुआ, सेकेंड दुबई में हुआ, थर्ड लंदन में हुआ, फोर्थ मॉरिशस होने जा रहा है, जो कि 21 जुलाई को होने जा रहा है। आपकी कंपनी का नाम और आपका नाम जब भी आता है तो साफ सुथरी फिल्मों में गिना जाता है, कितनी भी फिल्में आपकी, हम लोग 50 फिल्म बनाने के बाद, हम बिहार के मिट्टी से जन्मे हुए हैं, पटना में मेरा जन्म है, तो वहाँ का कल्चर, वहाँ की ऑडियंस, वहाँ की मिट्टी, सब कुछ से हम वाकिफ हैं, इसलिए हम वहाँ फैमिली मूवी चलती है, इसलिए हमने फैमिली मूवी बनाते हैं। आजकल जो अश्लीलता भरी फिल्में आ रही हैं उसके बारे में आप क्या कहें? जो बिहार यूपी से बिलोंग नहीं करते हैं वे लोग अश्लील फिल्में बनाते हैं, उन्हें एक टाइम फिल्म बनानी है, दूसरे टाइम वापस छोड़ के चले जाने हैं इंडस्ट्री, इसलिए वे लोग ऐसी फिल्म बनाते हैं। ओके सर।